जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम और आरआरबी एनटीपीसी कट ऑफ के बारे में बताएंगे इस वीडियो में, और आप सभी को हमारे साथ बने रहना है लास्ट तक। दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी मुजफ्फरपुर का जो एग्ज़ाम है CVT 2 का, वो तो हो गया है दोस्तों। और हम बात करेंगे इसमें आपका टाइपिंग का जो डेट है वो आउट हो चुका है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो CVT 2 का एग्ज़ाम है और इसका कब होना है, 6 और 4 लेवल का जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब होना है। तो दोस्तों, इसमें ये नोटिफिकेशन PDF आया हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं साफ साफ, और ये मैंने डाउनलोड करा है। 27 तारीख को इसका नोटिफिकेशन आ गया है, 27/6 को, कि इसका एग्ज़ाम कब होना है CVT 2 का। और द 2 सेकंड स्टेज कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट CVT 2 लेवल 6 and 4 होल्ड एंड 9 and 10 मई। द रिजल्ट ऑफ CVT 2 वॉज पब्लिश इन द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ RRB ऑन 7 जून को पब्लिश कर दिया गया था। देख सकते हैं दोस्तों, कंप्यूटर बेस्ड CVT 2 के लिए 30 जुलाई को एग्ज़ाम होगा इसमें, और इसमें साफ साफ लिखा हुआ है 30 जुलाई को इसका एग्ज़ाम होना है कंप्यूटर बेस्ड 4 और 6 लेवल के लिए, CVT 2 के लिए। तो दोस्तों, ये नोटिफिकेशन मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा और वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपका नोटिफिकेशन दिया हुआ है, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका पेपर कब होने वाला है CVT 2 का। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी नौकरी के साथ। अब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।